पंजाब में तितर और नायाब परिंदों की ऑनलाइन फ़रोख्त करने के लिए यूट्यूबर का नेटवर्क पकड़ा गया। महकमा जंगली हयात ने लाहौर के इलाके चौंग से तितर और नायाब परिंदे तहवील में लेकर यूट्यूबर को गिरफ्तार कर लिया, जबकि दीगर मुल्ज़मान की तलाश जारी है। हकाम के मुताबिक मुल्ज़म नवाब शाह से तितर मंगवा कर लाहौर समेत पंजाब में ऑनलाइन बेच रहा था। तितरों की मुख्तलिफ अक़साम को बहाली के लिए लाहौर सफारी में मुंतकिल किया जाएगा। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की हदायत पर लाहौर समेत पंजाब में जंगली हयात को गैर कानूनी कैद में रखने के खिलाफ कॉम्बिंग ऑपरेशन जारी है।